दोस्तों, क्या आपने सोचा है वंदे भारत और EF-12K में कौन ज़्यादा बेस्ट है? वंदे भारत मॉडर्न डिज़ाइन और टॉप स्पीड के लिए फेमस है। कंफर्टेबल सफ़र मिलता है। वही EF-12K अपनी ज़बरदस्त पावर और हैवी लोड कैपेसिटी के लिए जाना जाता है। असली शक्ति। एक पैसेंजर किंग तो दूसरा हैवी हॉलर का बाप। दोनों का अपना अलग रोल है। आपको कौन सा ज़्यादा पसंद है? लाइक करो, सब्सक्राइब करो और बताओ कमेंट्स में।